ये फूल शाम को नहीं सुबह को खिलता है। 9-10 बजे की जब धूप मिलता है तभी ये खिलता है। अनेकों नाम है इसके, पोटुलका, मॉसरोज, 9 o'clock, 10 o'clock, पूरा गाना लिख सकते हैं। और अगर आपने गर्मियों में इसको नहीं लगाया तो लगा लो, क्योंकि जब तेज गर्मी होती है तो ये फूल का पौधा फूल देते रहता है। तो सब कुछ बताएंगे इस पौधे के बारे में। वैसे तो इसको लगाना बहुत आसान है, लेकिन फिर भी अगर आप पहली बार लगा रहे हो तो डर नहीं लगेगा, मुस्कुराते हुए लगाओगे इस वीडियो को देखने के बाद। और इधर आइए, करके भी बुलाएंगे अभी आगे। सबसे पहले इस पौधे को कहाँ से लेके आना है, तो इस पौधे की कटिंग बड़े आसानी से लग जाता है। नीचे के पत्ते हटाना है 1 इंच के आसपास और मिट्टी